हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है पीवी कंप्यूटर सॉल्यूशंस में। मैं आज आपको बताऊंगा कि जो हमारा प्रीसीजन 3650 है, इसमें हार्ड ड्राइव रिप्लेस कैसे करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये स्क्रू है आपका एक। इसको आप खोलेंगे। इसको खोलने के बाद आप इसका लॉक पकड़ेंगे और खींचेंगे तो इसका डोर इसका ओपन हो जाएगा और इसको बड़े आसानी से आप बाहर निकाल लेंगे। और आपको सीपीयू को रख देना उल्टा। तो देखिए, इसमें आपको ब्लैक कलर का दिख रहा है। इसको आप ऊपर की साइड में पुश करेंगे, इस पर सिंबल भी बना होगा। और फिर आपका जो एसएमपीएस है, ये आपका ऊपर की साइड में उठ जाएगा। जैसे देख सकते हैं, ये हमारा उठ गया एसएमपीएस। ये ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है, इसको हम पकड़ के बस इजीली अपनी तरफ खींचेंगे, ये बाहर आ जाएगा। और हार्ड ड्राइव की केबल रिमूव करना है आपको। देखिए, और इसको लॉक है, इसको दोनों को पकड़ के हमें खींचना है, ब्लू वाले को बस। और फिर आपको दूसरा हार्ड ड्राइव लगा देना है और इंस्टॉल कर देना है। और सेम प्रोसेस है, इसको आप असेंबल भी उसी प्रोसेस से ही करेंगे जैसे आप देख रहे हैं। ये हो गया हमारा, ये हमने लॉक लगा दिया ब्लैक कलर का। और ये हमने एसएमपीएस को नीचे कर दिया और लॉक कर देंगे वापस डाउन करके। और फिर हम इसका कवर लगा देंगे। इसको बस बड़े आराम से ये दबा दिया हमने, फिक्स हो गया ये। अब इसका जो स्क्रू हमने निकाला था उसको टाइट कर देंगे। ये हो गया हमारा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।